आइए देखते हैं, बैठ मजा आएगा। जाना है। अबे तू थोड़ा सा बहन का लोड़ा क्या? चलो छठी चौराहे पे। तूने तो मांगा है और सुनते हम ना जाए मुझे। छठी चौराहे पे चल लो क्या? कौन समझ गया? छठी चौराहे पे चल लो। नहीं जाके सुनते हो? हाँ ठीक है। अरे छठी चौराहे पे बोल रहा हूँ, छठी चौराहे पे आ रहा हूँ। छठी चौराहे पे जाना। और को देख, और को देख के आता। छठी चौराहे पे नहीं आ रहे। चलो ठीक।